बहुत समय पहले एक हरे भरे जंगल में एक बड़ा सा पेड़ रहता था। उसी पेड़ पर एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। पेड़ हमेशा चिड़िया को धूप और बारिश से बचाता था। एक दिन तेज आंधी और तूफान आया। पेड़ बिजली से टूटकर गिरने लगा। छोटी चिड़िया डर गई, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने जंगल के सभी जानवरों को बुलाया। खरगोश, हिरण, बंदर और हाथी सब मिलकर पेड़ को सहारा देने लगे। कुछ देर बाद तूफान रुक गया। पेड़ ने मुस्कुराते हुए कहा, बच्चों, आज तुमने मेरी जान बचाई। बड़ा होना शरीर से नहीं, दिल से होता है, चिड़िया बोली, मिलजुल कर रहना ही सबसे बड़ी ताकत है।